जांजगीर चांपा जिले में लगातार झमाझम बारिश से महानदी उफान पर। देर रात बारिश से शिवनारायण महानदी का जलस्तर बढ़ा। महानदी का जलस्तर लगभग 21 फीट चल रहा है। लगातार बढ़ते जलस्तर से नदी के किनारे बसे लोगों में डर का माहौल बना हुआ है। अगर ऐसी स्थिति रही तो आने जाने वालों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। टीवी इंडिया 18 छत्तीसगढ़ स्टेट हेड मेलाराम कश्यप की रिपोर्ट। मेरे द्वारा निरीक्षण किया गया है जल स्तर का 21 फीट के आसपास था उसमें और पानी का स्तर बढ़ रहा है। हम लोगों ने SDRF की टीम को अलर्ट कर दिया। हमारा प्रशासन भी अलर्ट मोड पे है। गाँव में पुनादी वगैरह भी करवा रहे हैं। जो भी राहत बचाव का उपाय रहेगा उसको त्वरित तौर पर किया जाएगा।